Hello and namaste everyone. This is NIBEDITA BHOWMICK and welcome back to my channel. So आज का जो ये वीडियो है it's like a storytelling video I would say क्योंकि today I'm going to share about my acne journey. मतलब अभी आप मेरा फेस देख सकते हो, it's clear without any acne. Like एक दो हैं but that's normal, that's like एक दो तो सभी को आता है. But मैं यहाँ पे before starting this video I want to show you some pictures. यहाँ पे मैं यहाँ पे attach कर दूँगी. आप just see that picture once and after that let's start this video. Okay, so I hope कि आपने ये जो मैंने पिक्चर अटैच किया होगा मेरे एक्ने के कंडीशन का आपने अभी देखा and right now you can see my face. It's pretty much clear, okay? It's not like I have edited my face or anything else. There is a camera effect or anything. No, it's totally like what is the natural one. So जो भी है ये naturally जो भी दिख रहा है आपको. So how I improved my acne condition from that image to this one. So today I'm going to talk about that journey. Acne is not a big deal for people, but if you are in a aviation industry or especially if you are going to be a cabin crew or if you are a cabin crew aspirant, then it's a very big deal for you guys. Honestly, acne की वजह से मैं like बहुत सारे एयरलाइन से मैं रिजेक्ट हुई हूँ. एयर इंडिया, कतार एयरवेज, just for acne I got rejected. मैंने एयर इंडिया का इंटरव्यू एक्सपीरियंस मैंने पोस्ट किया था एंड आई होप कि आपने वो देखा होगा वीडियो. अगर आपने नहीं देखा होगा तो आप प्लीज़ जाके देखिए. एंड उसमें भी मैंने कहा था कि मैं लास्ट राउंड में आके मैं रिजेक्ट हुई थी जस्ट बिकॉज ऑफ एक्ने. यू नो लाइक ऑफकोर्स मुझे जब ऐसा फील होने लगा कि नाउ आई हैव टू डू समथिंग ऑल दीज एक्ने और आई हैव टू क्लियर माई फेस बिकॉज दिस इज़ वेरी नेसेसरी इफ आई वॉन्ट टू बिकम कैबिन क्रू, इफ आई वॉन्ट टू get my dream job, then I have to clear my face. The journey is not that easy, okay? आपको पेशेंस चाहिए होता है बहुत ज़्यादा बिकॉज इट्स नॉट लाइक दैट कि हाँ आपने आज डॉक्टर दिखाया एंड आपने आज ही दवाई ली यानी एक हफ्ते में आपके सारे एक्ने ख़त्म. ऐसा कुछ नहीं होता है सीरियसली. सेकेंड थिंग इज़ यू नीड टू बी वेरी मच पॉजिटिव. पहला टिप तो यही होगा कि आप जब भी अपने स्किन प्रॉब्लम्स या अपने हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ को आप जब भी कोई डॉक्टर के पास दिखाते हो, सो प्लीज़ आप जिस भी डॉक्टर को बिलीव करते हो या कोई अच्छे स्पेशलिस्ट के पास ही आप जाना फॉर योर स्किन प्रॉब्लम्स. इट्स नॉट लाइक दैट कि आप कोई घरेलू उपचार करके आप सारी चीज़ें सॉर्ट आउट कर लोगे. इट्स नॉट लाइक दैट. आपको डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा व्हेन इट्स सीरियस, ओके? एंड आई हैड अ वेरी सीरियस एक्ने इशू, सो आई वेंट टू द डॉक्टर. और उसके बाद डॉक्टर ने मुझसे पूछा कि आप डेली बेसिस पे अपनी स्किन पे क्या लगाते हो. सो मैंने कहा कि ऐसे ऐसे लाइक मॉइस्चराइजर, सनस्क्रीन है. उन्होंने मुझसे ब्रांड्स पूछे कि आप कौन से ब्रांड्स के आप लगाते हो. सो आई टोल्ड देम कि मैं इस ब्रांड का लगाती हूँ या मैं इस ब्रांड का लगाती हूँ. एंड देन द डॉक्टर टोल्ड मी कि यू हैव टू स्टॉप ऑल ऑफ द थिंग्स दैट यू आर अप्लाइंग ऑन योर स्किन बिकॉज दैट्स वाई योर एक्ने इज़ नॉट क्योरिंग. ठीक है, इससे पहले डॉक्टर को दिखाने से पहले मैं बहुत ज़्यादा स्किन केयर करती थी डेली बेसिस पे. मैं यूट्यूब पे देखती थी अच्छा ऐसे हो रहा है, एक्ने क्लियर हो जाएगा मेरा एक हफ्ते में, वो यूट्यूब वाले बता रहे हैं. सो आई यूज टू फॉलो दैट. बट आफ्टर विजिटिंग द डॉक्टर, आफ्टर विजिटिंग द डर्मैट, शी टोल्ड मी कि यू हैव टू स्टॉप ऑल ऑफ दीज थिंग्स बिकॉज it's provoking your acne rather than curing it. So उसके बाद मुझे समझ आया कि okay, whatever I am applying on my skin, I have to stop it. And दूसरी चीज़ ये है कि सबकी स्किन टाइप अलग होती है. मेरी स्किन टाइप अलग है, आपकी स्किन टाइप अलग होगी. सो हर एक के स्किन टाइप के हिसाब से डर्मैट आपको रिकमेंड करती है कि आपको ये क्रीम या जो भी दवाई लेनी है वो लेनी. सो इट्स नॉट लाइक दैट कि मुझे डर्मैट ने ये चीज़ें लेनी बोली सो आई विल शेयर इट विद यू और आप भी वही लगाने लग जाओ. नो, हर एक की स्किन में कुछ ना कुछ छोटी मोटी डिफरेंसेस होती हैं.
and skin is a very sensitive part of your body, so you have to take care of it very well. So उसके बाद मैंने डर्मेट को दिखाया, फिर उन्होंने बोला कि it will take like up to 3 to 4 months, क्योंकि ये ऐसे ही चट से फिनिश होने वाली चीज़ नहीं है या क्योर होने वाली चीज़ नहीं है, so you have to wait for the results. She prescribed me 2 or 3 medicines. मतलब खाने वाले टैबलेट्स तो ज़्यादा नहीं थे, 2 ही थे, और लगाने वाले ज़्यादा थे एक्चुअली. उन्होंने मेरा मॉइस्चराइज़र चेंज किया. पहले तो उन्होंने बोला कि यू हैव अ ऑयली स्किन, सो अवॉइड applying any moisturizer or any sunscreen that consists of a lot of oil. ठीक है, तो उन्होंने मुझे बोला कि कोई भी ऑयली चीज़ या कोई भी ऑयली प्रोडक्ट आप अपने फेस पे नहीं लगाओ. So she prescribed me one sunscreen that is gel based, like जिसमें ऑयल की क्वांटिटी कम होती है एंड हाइड्रेटिंग ज़्यादा होता है वो. सो एंड वो सारे लाइक प्रेस्क्राइब थे बाय माई डर्मेट. सो उन्होंने मुझे सनस्क्रीन दिया एंड मुझे एक क्रीम दिया लगाने के लिए, एंड एक नाइट क्रीम दिया जहाँ पे एक्ने है उन्होंने मुझे वो लगाने के लिए उन्होंने मुझे बोला. आई कंटिन्यूड द प्रोसेस, आई कंटिन्यूड द रूटीन ऑन अ डेली बेसिस. 1 हफ्ते गए, 2 हफ्ते गए, इट सीम नो चेंजेस, लाइक मुझे कोई चेंजेस दिख नहीं रहे थे. सो आई यूज टू गेट वरिड, क्योंकि एक तो मैंने खर्च करके मैंने डर्मेट को दिखाया एंड फिर भी मेरे स्किन में कोई कुछ हो नहीं रहा है. But again, I thought of that process that I have to trust the process of healing and I have to trust the doctor as well. So मैंने पेशेंस रखा उस टाइम पे, और 1 महीने बाद मुझे थोड़े मेरे स्किन में चेंजेस दिखने लगे. उसके बाद हाँ, तो 1 महीने जैसे ही गुजरा तो एंड मेरा रूटीन चालू था. यस, विद द रूटीन जो भी मेडिकेशंस दिए थे मुझे डॉक्टर ने, वो सारे मैं फॉलो करती तो थी. साथ ही साथ उन्होंने मुझे कहा था कि यू हैव टू फॉलो डाइट एज वेल, मतलब प्रॉपर डाइट. जंक फूड इज़ नॉट अलाउड. ऑयली जो रिफाइंड ऑयल से जो भी तले भुने जो भी चीज़ें होती हैं, यू हैव टू कट इट डाउन इफ़ यू वांट अ क्लियर स्किन. यू हैव टू बी हाइड्रेटेड ऑल द टाइम. आपको फ्रूट्स ज़्यादा खाना है, आपको वेजीज ज़्यादा खाने हैं. लाइक यू हैव टू स्टे अवे फ्रॉम द आउटसाइड फूड एंड बेसिकली द जंक फूड, ऑयली एंड पैकेज फूड. जो भी हम जो भी चिप्स या जो भी पैकेज फूड, केक या बिस्किट जो भी खाते हैं, सारी चीज़ें उन्होंने मुझे अवॉइड करने के लिए बोली थी. एंड ट्रस्ट मी, मैंने अवॉइड करी भी थी. मतलब पहले भी मैं इतना ज़्यादा नहीं खाती थी, बट समटाइम्स ना ऐसा होता है कि आप कंट्रोल नहीं कर पाते हो और आप खा लेते हो, विच इज़ वेरी नॉर्मल, क्योंकि चीट डे तो सभी मनाते हैं. चीट डे सबका होता है. जो भी जो जिम जाते हैं, जो भी कॉमन पीपल होते हैं, चीट डे जो भी स्ट्रिक्ट डाइट को फॉलो करते हैं, वो उनका चीट डे होते हैं. सो चीट डे इज समथिंग एल्स, बट आप डेली बेसिस पे आप उसको कंज्यूम नहीं कर सकते इफ़ यू वांट अ क्लियर स्किन. सो ये चीज़ मुझे डॉक्टर ने बोली थी. तो मैंने ये अपना डाइट भी काफ़ी अच्छे से फॉलो किया था. ठीक है. एंड हाँ, तो इसी तरह 1 मंथ बीता. उसके बाद 2 मंथ्स भी लाइक सेकेंड मंथ पे फिर से मैंने डॉक्टर को दिखाया, तो फिर से उन्होंने मुझे कुछ मेडिसिन उन्होंने चेंज किया था, क्योंकि हर महीने का मेडिसिन सेम नहीं होते हैं. सो यू हैव टू कंसल्ट योर डॉक्टर ईच मंथ. सो मैंने उनको कंसल्ट किया फिर से सेकेंड मंथ पे. फिर सेकेंड मंथ जब कंप्लीट हुआ तो मुझे बहुत ज़्यादा चेंजेस दिखे मेरे स्किन पे. सेकेंड मंथ कंप्लीट हुआ. थर्ड मंथ में जब कंप्लीट हो गया तो उसके बाद मुझे ऐसा फील होने लगा कि ओके, दिस मेडिसिन्स एंड द होल रूटीन इज़ रियली वर्किंग आउट. मेडिसिन्स और खाने के साथ साथ मैं डेली बेसिस पे योगा या एक्सरसाइज भी किया करती हूँ. एंड टिल नाउ मैं करती हूँ. एंड आई होप कि मैं आगे भी इस रूटीन को फॉलो करूँगी, बिकॉज दिस हेल्प मी अ लॉट इन माई लाइफ एंड टू क्योर दिस एक्ने प्रॉब्लम. मैंने अभी मेरा 5th मंथ कंप्लीट हो चुका है एंड नाउ यू कैन सी माई स्किन. ओके, सो दिस इज़ व्हाट आई एम टॉकिंग कि कोई भी प्रोसेस है उसमें यू हैव टू ट्रस्ट द प्रोसेस, यू हैव टू ट्रस्ट द हीलिंग प्रोसेस.
ठीक है। और उसके बाद आपको बहुत सारी चीज़ें कंट्रोल करनी पड़ती है, लाइक यू हैव टू कट योर जंक फूड एंड यू हैव टू कट द आउटसाइड फूड, यू हैव टू कट द रिफाइंड और तला भुना चीज़ें एंड पैकेज फूड एंड एवरीथिंग एल्स। जो भी चीज़ें जिसमें मैदा हो एंड थिंग्स लाइक दैट, या शुगर लेवल ज़्यादा हो उसका, तो वो सारी चीज़ें आपको कट डाउन करनी है। सो अभी यू कैन सी माई फेस दैट थैंक गॉड कि आई हैव क्योर्ड माई एक्ने। एंड ऐसा नहीं है कि क्योर करने के बाद आप सारी चीज़ें फिर से वापस से करने लगो, जंक फूड रीस्टार्ट एंड एवरीथिंग रीस्टार्ट्स, नो। आपको लाइक एक बार आपका स्किन क्लियर हो जाएगा, इट डजंट मीन कि फिर से आप सारी चीज़ें आप खा सकते हो। यू हैव टू कंट्रोल योर सेल्फ ताकि आपका स्किन हेल्दी रहे, आपका स्किन ग्लोई रहे एंड एक्ने फ्री रहे। एंड इन कैबिन क्रू लाइफ यू हैव टू टेक केयर ऑफ़ योर स्किन वेरी वेल, क्योंकि यू नो एयरलाइन में अगर आपके फेस में एक्ने होते हैं, सो दे विल नॉट अलाउ यू टू फ्लाई। सो दिस इज़ ऑल अबाउट दिस वीडियो एंड माई स्टोरी ऑफ एक्ने क्योरिंग प्रोसेस। सो आई होप कि आपको समझ आया होगा, या लाइक आपको कुछ आइडिया आया होगा कि अगर आपके फेस में एक्ने है या कोई भी इश्यूज़ है, एक्ने, पिगमेंटेशन या कुछ भी है, सो यू हैव टू कंसल्ट टू अ डॉक्टर। ठीक है, सबसे पहली चीज़ तो यू हैव टू कंसल्ट टू अ डॉक्टर। डोंट बिलीव इन द होम रेमेडीज़ एंड एवरीथिंग। ठीक है, होम रेमेडीज़ तब तक चल जाती है जब तक आपके फेस में 1 या 2 एक्ने आए हो, और जिसको आप सॉल्व कर भी सकते हो होम रेमेडीज़ से, बट नॉट मोर देन दैट। ठीक है, जिस तरह के एक्ने आपके फेस में रहेंगे उस हिसाब से यू हैव टू कंसल्ट द डॉक्टर ऑफ कोर्स। सेकेंड चीज़, डर्मेट आपको जो भी रिकमेंड करेंगे, जो भी मेडिसिन्स आपको देंगे वो, और जो भी क्रीम वगैरह, जो भी फेस वॉश यूज़ करने देंगे, जस्ट फॉलो दैट थिंग। एंड with medications you have to follow your proper diet, मतलब no junk food, no sugar, no oily food, ज़्यादा बाहर का खाना and packaged food, so avoid all of these things. I know कि इतना ज़्यादा avoid करना is not at all possible एकदम से, but please try to make it a habit or routine. थर्ड चीज़ ये है कि ट्रस्ट द प्रोसेस एंड हैव पेशेंस एंड बी पॉजिटिव, क्योंकि अगर आप पॉजिटिव रहोगे तो इट विल शो रिजल्ट्स ऑब्वियसली। द फोर्थ वन इज़ दैट आफ्टर क्योरिंग योर एक्ने यू हैव टू बी इन दैट रूटीन। ओके, यू हैव टू कंटिन्यू दैट रूटीन। मतलब एक बार आपका एक्ने क्योर हो गया, उसके बाद ये नहीं कि आप जो मन वो खा लो, या फिर से यू नो वो सारी चीज़ें फिर से वो इफेक्ट करने लगेंगी, या फिर से आपके एक्ने फिर से वैसी सिचुएशन में आ जाए। सो दिस इज़ ऑल अबाउट इन दिस वीडियो, एंड आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। एंड ट्रस्ट मी गाइज, जब मेरे फेस में बहुत ज़्यादा एक्ने थे, एंड when I used to get rejected because of this problem, so I feel very low. I used to feel very low, very disappointed कि सिर्फ acne के लिए I got rejected, but this is also a criteria, so and we have to maintain that thing of course. So this is all in this video, and I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा हो। And don't worry if you have acne on your face or anything else, you know, हर चीज़ का एक solution होता है। So acne का भी solution होता है guys, ऐसा नहीं है कि acne का कोई solution नहीं होता है। पहले मुझे भी ऐसा लगता था कि क्या ही solution होगा, कितनी चीज़ें मैंने कर ली, कितनी ज़्यादा मतलब home remedies, ये डॉक्टर वो डॉक्टर मैंने बहुत दिखाए थे, but nothing works. But you know, एक point ऐसा आता है जब ये लाइक कोई तो एक सोल्यूशन होता है जो आपको क्लिक करता है, एंड दैट रियली वर्क्स वेल, एंड दैट एग्जैक्टली हैपेंड विद मी एज वेल गाइज। सो दिस इज़ ऑल इन दिस वीडियो, एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप दैट यू फाइंड दिस वीडियो इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव एज वेल। एंड अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए फॉर मोर सच इंटरेस्टिंग वीडियोज़, एंड थैंक यू सो मच।